सबसे पहले हम ये समझते हैं रियल नंबर्स होते क्या है। और अगर हम नंबर्स को फ्लो चार्ट के थ्रू डिनोट करते हैं, सो नंबर्स बेसिकली दो टाइप के होते हैं, वन इज रियल एंड अनदर वन इज इमेजिनरी। कहने का मतलब क्या है, रियल नंबर जो एक्चुअल में जो पॉसिबल होते हैं एंड इमेजिनरी विच आर लेस लाइकली टू बी पॉसिबल। फॉर एग्जाम्पल रियल नंबर्स के अंदर फर्दर आते हैं इरेशनल नंबर्स, इरेशनल, देन कम्स नेचुरल, होल, इंटीजर, फ्रैक्शन एंड सो ऑन। इमेजिनरी नंबर है इनके अंदर ये सब नहीं आता, बिकॉज दीज आर पॉसिबल नंबर्स एंड इमेजिनरी जो हम सिर्फ सोच सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अंडर रूट ऑफ माइनस वन, दिस इज इमेजिनरी नंबर। व्हाई? बिकॉज कोई भी नंबर का स्क्वायर, फॉर एग्जाम्पल टू का स्क्वायर होता है फोर, माइनस टू का होल स्क्वायर होता है फोर, सो किसी भी नंबर का स्क्वायर नेगेटिव कभी आ नहीं सकता। दैट्स व्हाई वी कॉल दिस नंबर एज इमेजिनरी। एंड रियल नंबर की बात करें तो रैशनल नंबर जिसको हम p by q फॉर्म में लिख सकते हैं, इरेशनल विच कैन नॉट बी रिटन इन p by q फॉर्म, देन कम्स नेचुरल नंबर 1 2 3 एंड सो ऑन, देन कम्स होल नंबर विच इंक्लूड्स 0 प्लस ऑल द नेचुरल नंबर्स, देन इंटीजर नेगेटिव इंफिनिटी टू इंफिनिटी, देन कम्स फ्रैक्शन 1.2 1.3 So basically ये सारी चीजें हैं ये हम सीखते आ रहे हैं fifth standard, sixth standard, seventh standard. So these are our basic things. तो इस चैप्टर में नया क्या है हमारे पास? We have Euclid's division algorithm. This is new class. Euclid's division algorithm. Also Euclid's division lemma. कहने का मतलब क्या है? What Euclid said was A is equal to PQ plus R. मतलब कोई भी नंबर है X, Y, Z. For example, 7. 7 is a prime number. So for any number, there will exist B, Q and R. जैसे we know dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. तो आपको नहीं लगता ये equation और ये equation काफी हद तक same है? See, dividend b becomes divisor, q becomes quotient and r becomes remainder. So basically ये same equation है. So real life में इसको कैसे apply करेंगे? If I take a is equal to 7, then 7 can be written as 2 into 3 plus 1. It can also be written as 3 into 2 plus 1. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं 6 into 1 plus 1. I can also write it as 7 is equal to 5 into 1 plus 2. Alright, so समझ रहे ना? 7 को मैं कैसे लिख सकता हूँ? A remainder, or also I can write it as 7 is equal to 7 into 1 plus 0. In this case, the remainder is 0. Understood? So, this was basically Euclid's division lemma that for integers a and b, there exist q and r such that a is equal to pq plus r. Alright? Now, ab iske andar samajhne wali baat ye hai ki r will always be less than b and greater than or equal to 0. Understood? And A is always greater than B, Q or R. So this is Euclid's division lemma. Alright, again we see Euclid's division lemma kya hoga. Ab hum dekhte hain Euclid's division algorithm kya hoga. So basically Euclid's division lemma se based hai Euclid's division algorithm. And algorithm का मतलब क्या होता है? Few steps to follow. Alright. So Euclid's division algorithm किस चीज में काम आता है? To calculate HCF of two numbers. तो हम वो कैसे कर सकते हैं?
Let's say for example, there are given two numbers, 225 and 135. So हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे? We'll write 225. Since 225 is greater than 135. Alright, so हमने देखा था a is equal to b cube plus r. So a की पोजीशन कौन लेगा? जो ग्रेटर नंबर है वो. Then b की पोजीशन कौन लेगा? 135. Now if I multiply 135 by 1, I get 131. Okay, so वो अभी भी 225 से छोटा है. लेकिन अगर मैं 135 को 2 से मल्टीप्लाई करता हूं, so I get 270, which is greater than 225. So मैं 135 को 2 से मल्टीप्लाई आगे नहीं कर सकता, मुझे उसे 1 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. Now अगर मैं 135 को 1 से मल्टीप्लाई करता हूं, I get 135. लेकिन अभी भी 225 और 135 में 90 का डिफरेंस है. मतलब अगर मैं 225 को 135 से डिवाइड करता हूं, so I will get 1 as quotient and remainder कितना आएगा हमारे पास? 90. हमारे पास remainder कितना आया? 90. Alright, and this is remainder. Okay, ये था step number 1. अब second step में बहुत easily proceed कर सकते हैं. 135 है, वो replace कर देगा 225 को, and 90 replace कर देगा 135. So 135 is equal to 90. अब 90 को अगर 1 से multiply करता हूँ, I get 90, which is smaller than this. 90 को अगर 2 से multiply करता हूँ, I get 180. So 180 is bigger than this. That's why मुझे multiply by 1 करना पड़ेगा. Plus remainder कितना आएगा अगर मैं 135 को 90 से divide करूँगा, I get 45. समझ में आया? So next step, third step में जाने के लिए 90 will replace this, 45 will replace this. So 90 is equal to now 45 is 45, 45 is 90. If मैं 90 को 45 से divide करता हूँ, तो remainder क्या आता है? Nothing, zero. Because 45 is 90, right? So remainder हमारे पास क्या आता है? Zero. जैसे ही हमारे पास remainder आता है, so जो b की value थी, वो बन जाती है हमारा HCF. जो हमारी बी की वैल्यू थी वो हमारे लिए होगा HCF. Get my point? So this is how we calculate HCF with the help of Euclid's division algorithm. Now अगर आप टेक्सटबुक में एक्सरसाइज 1.1 में फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, so this is basically this only. उसके बाद हम बाकी ये क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर सकते हैं. अब इसको और क्लियरली समझने के लिए आप एक और क्वेश्चन लेते हैं. जैसे 5 एंड 11, ओके, इन दोनों का मुझे एचसीएफ फाइंड करना है. तो बिकॉज 5 इज ग्रेटर देन 11, देयरफॉर स्टेप नंबर 1 क्या होगा? 5 इज इक्वल टू 11. Now 11 is 11, ऐसे हम जाएंगे तो 11 5 is 55 and 11 multiply by 50 is equal to 550. मतलब अगर मैं 550 को 11 से डिवाइड करूं, so there will be no remainder. तो step 1 में मेरा remainder 0 आ रहा है. So HCF क्या हुआ इन दोनों में से? जो छोटा वाला number है वो HCF हो जाएगा, या जो b की value है that will be HCF. Understood? अगर ये नंबर इसको properly divide कर रहा है, तो इन दोनों में से जो छोटा नंबर है, that will be HCF. As simple as that. एक बार example अगर हम लेके देखते हैं, तो 250 and 25, 250 step number 1, 250 is equal to 25 into 10 plus 0, so this becomes our HCF. Now, next question जो आते हैं, जैसे if we take b is equal to 4, in the equation a is equal to 18 plus r. If b 4 है, तो हमारे पास a की कौन कौन सी possible values आती है? Now we got r is always less than b
आर की क्या क्या पॉसिबल वैल्यूज है, आर इज लेस देन 4 बिकॉज बी की वैल्यू 4 है, आर की पॉसिबल वैल्यू 0 1 2 एंड 3. सो ए की पॉसिबल वैल्यूज क्या क्या होगी, 4q प्लस 0, 4q प्लस 1, 4q प्लस 2, 4q प्लस 3. ए की ये चार पॉसिबल वैल्यूज होगी. नाउ द क्वेश्चन इज वी नीड टू प्रूव दैट Any odd integer is of the form 4q plus 1 or 4q plus 3. So, हमारे पास a की चार possible values हैं, 4q, 4q plus 1, 4q plus 2 and 4q plus 3. We need to prove that सिर्फ ये और ये odd integer हो सकते हैं. इसके अलावा ये और ये odd integer नहीं हो सकते. So it is very simple. 4q में से अगर हम 2 common निकाल लें, so बचा 2q. Now, any odd integer is not divisible by 2. Therefore, ये तो odd integer हो ही नहीं सकता. Similarly, इसके अंदर अगर हम 2 common निकाल लें, तो it becomes 2q plus 1. So ये भी odd integer नहीं हो सकता. लेकिन आप इसमें से और इसमें से 2 common नहीं निकाल सकते. Therefore, this is odd integer and these two are not. Okay, so this was this portion. Now, textbook mein exercise 1.1 mein andar, there comes first question, fourth question, where we need to prove that the square of any integer is of the form 3m or 3m plus 1. Alright, so ऐसे क्वेश्चन हम कैसे करें? Extremely simple. हमारे पास 3 वैल्यू आ गई इसकी, b की वैल्यू 3. So a की पॉसिबल वैल्यूज क्या है? 3q, 3q plus 1 and 3q plus 2. ये हमारे पास पॉसिबल वैल्यूज है. Alright, so क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? The square of any positive integer. So ये मेरा पॉजिटिव इंटीजर है एंड मुझे इसे स्क्वायर करना है. तो 3q का स्क्वायर कितना हुआ? 9q स्क्वायर. 3q प्लस 1 का स्क्वायर कितना हुआ? 9q स्क्वायर प्लस 6q प्लस 1. कैसे? a प्लस b होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर. सिमिलरली 3q प्लस 2 का होल स्क्वायर gives us 9q square plus 12q plus 4. अब मेरे पास ये तीन possible numbers हैं, मुझे इन्हें 3m या 3m plus 1 के form में लिखना है. Extremely simple. 9q square है, इसमें से 3 common निकल सकता है, it becomes 3q square. So इसको अगर हम m ले लें, so किस form में आएंगे? 3m. ये प्रूव हो गया हमारा. अब अगर इसकी बात करें तो 3 अगर हम कॉमन निकालते हैं, यहां से क्या बचेगा? 3q स्क्वायर. यहां पे क्या बचेगा? प्लस 2q प्लस. अगर हम 3 कॉमन ही निकाल सकते हैं, इसलिए उसे अलग ही रखेंगे. तो अगर मैं इसे m ले लेता हूं, तो क्या किस फॉर्म का हुआ ये? 3m प्लस 1. हेंस प्रूव. अब इसका क्या कह रहा है? इसको मैं चेंज कर दूंगा. 12 प्लस 4 को हम स्प्लिट करेंगे 3 प्लस 1 है. तो आप देख रहे हैं इसमें से 3 कॉमन निकल सकता है. 3 कॉमन निकला, 3q स्क्वायर प्लस 4q प्लस 1 प्लस 1. सो हम इसे m ले लेंगे, तो इट बिकम्स 3m प्लस 1 एंड ये भी हमें हेंस प्रूव. हमने स्क्वायर कोई भी पॉजिटिव इंटीजर लिया, 3q, 3q प्लस 1, 3q प्लस 2, इतना स्क्वायर लिया एंड सबको हमने 3m या 3m प्लस 1 फॉर्म में सब्स्टिट्यूट कर दिया. ऑलराइट, सो दिस इज हाउ वी डू दिस क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? वी नीड टू प्रूव दैट क्यूब ऑफ एनी पॉजिटिव इंटीजर इज ऑफ द फॉर्म 9m, 9m प्लस 1 और 9m प्लस 8. एक्सट्रीमली सिंपल क्वेश्चन. सी, इसमें भी हम b की वैल्यू 9 ले सकते हैं, लेकिन b की वैल्यू 9 लेने से हमारे पास a बहुत सारे हो जाएंगे.
जैसे एक ही वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 9q, 9q+1, 9q+2 and up to 9q+8 लेकिन वो बहुत लंबा हो जाएगा, हमारे पास 3 दिन नहीं है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के। सो हम इसको शॉर्ट में क्या ले सकते हैं, we will take b is equal to 3, so a की पॉसिबल वैल्यूज क्या आएगी, 3q, 3q+1 and 3q+2 हमारे पास a की सिर्फ 3 पॉसिबल वैल्यूज है एंड वो इनफ है ये तीन चीजें प्रूफ करने के। तो 3q, अब क्योंकि मुझे क्यूब बोला गया है तो मैं क्यूब कर दूंगा इसका, इट बिकम्स 27 क्यूब। इसमें से मैं 9 कॉमन निकाल सकता हूं, बचा क्या 3 क्यूब। इसको अगर मैं एन ले लेता हूं सो किस फॉर्म में आ गया हमारे पास, 9m फॉर्म में, विच इज दिस। सो हमने फर्स्ट प्रूफ कर दिया। नाउ कम सेकंड, 3q+1 का होल क्यूब। अब मुझे पता है मेरे पास a+b होल क्यूब क्या होगा, a³ + b³ + 3ab एंड ब्रैकेट टर्म्स a+b। इस केस में क्या होगा, 27 q³ + b³ which is +1 + 3 multiplied by 3q × 1 + 3q+, so 27 q³ + 1 को हम बाद में लिखेंगे, 3 × 3q 9q 3q+1 एंड ये जो रिमेनिंग 1 था वो हमने यहां पे शुरू किया। अब इस पूरे में से क्या हम 9 कॉमन निकाल सकते हैं, 3q³ + q 3q+1 ( 1 क्या मैं इसे m ले सकता हूं, ऑफ कोर्स, तो ये 9m+1 फॉर्मेट का हो गया। अंडरस्टूड? नाउ लास्ट we have 3q+2, so 3q+2 को सिमिलर वे में सॉल्व करेंगे हम। 3q+2 को 3q³ (27q³) + 2q³ (8) + 3 × 3q² (2). 3q+2, alright, so this become 27q³, 8 को हम बाद में लिखेंगे, 3 × 3q 9q into 18q 3q+2 and 8। अब इसमें से मैं 9 कॉमन निकाल सकता हूं, सो इट बिकम 9 3q³ + 2q 3q+2 + 8। अगर मैं इसे m कंसीडर कर लेता हूं तो ये किस फॉर्म में हो जाता है हमारे पास, 9n+8, इसे मैंने m लिखा, which is all the form this, so this is how we solve this question, and with this we have concluded with exercise number 1.